आप लोग अपनी रेस्पॉन्सिबिलिटीज भी निभाएंगे, क्योंकि मेडिकल साइड में मैंने देखा है सबसे ज्यादा बच्चे मेहनती होते हैं। जेई वाले भी होते हैं, ऐसा मैं बिल्कुल नहीं कहूंगा अरे यार ये तो फंस गया मैं। पहले मैं थोड़ा बहुत क्या होता था ना, जेई वालों में रह करके मैं नीट वालों की थोड़ी सी बेइज्जती करता था, ठीक है। हाँ, अब हमारे वाले जोक नहीं चल पाएंगे। अब मैं तुम्हारी क्लास में जेई वालों की बेइज्जती करूंगा और जेई वालों में तुम्हारी करूंगा, तो ये इक्वल होगा, ठीक है। हाँ, तो ये मत सोचना अरे भाई हम इनका वीडियो देखे, नीट वालों का मजाक बनाते हैं, आज देखिए ये खुद ही पढ़ा रहे हैं, मनी मनी। हाँ, तो करना पड़ता है, ठीक है। यस, हम कंपनी का मालिक नहीं, हम कंपनी में नौकरी कर रहे हैं। ई की मात्रा हटाओ, सिचुएशन समझ आ जाएगी। यस, तो थोड़ा बहुत चलता रहना चाहिए, और क्या, रोस्टिंग वोस्टिंग चलती रहनी चाहिए।